والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق کے سوا اس واحد یکتا کی کوئی عبادت کے لائق نہیں اور سچا اس کے پیارے حبیب آپ کے اور میرے آقا مولا رحمت للعالمین خاتم النبیین حضرت سیدنا و مولانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جن کے ذکر کی اس خوبصورت محفل میں میں اور آپ حاضر ہیں. الحمدللہ ہمارے مرشد کریم صدارت فرما رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر کی اس محفل کی برکات سے استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ تعلق مضبوط کرنے کی خاطر اور تعلق مضبوط کرنے کی نیت سے ہم یہاں جمع ہیں. کافی دیر سے حضور کی بارگاہ میں ہدایہ عقیدت پیش کیے جا رہے ہیں. میں نے بھی تھوڑی دیر حضور کی بارگاہ میں ہدایہ عقیدت پیش کرتے ہوئے حضور کی شان کو بیان کرتے ہوئے آپ سے مخاطب ہونا ہے. یاد رکھیے گا اللہ تعالیٰ نے جو مقام جو مرتبہ جو شان ہمارے آقا علیہ السلام کو عطا فرمائی وہ نہ کسی کو ملی اور نہ کسی کو مل سکتی ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا مقام سب سے بلند ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا رتبہ سب سے بلند ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شان سب سے بلند ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شان کا قرآن کریم میں اللہ کریم مختلف مقامات پر مختلف انداز میں بیان فرماتا ہے. جیسا کسی نے ام المؤمنین بنت صدیق حضرت عائشہ صدیقہ سلام علیہا سے سوال کیا کہ حضور ذرا حضور علیہ السلام کے اخلاق کے بارے میں کچھ ارشاد تو فرمائیں، ذرا بتائیں تو صحیح کہ حضور کا اخلاق کیسا تھا، حضور کی شان کے بارے میں کچھ بتائیے. ام المؤمنین سلام علیہا نے فرمایا کہ کیا کبھی تو نے قرآن کی تلاوت نہیں کی؟ جاؤ اللہ کا قرآن پڑھو، سارا قرآن میرے آقا کی ثنا کر رہا ہے، سارا قرآن میرے آقا کی ثنا کر رہا ہے. یہی تو وجہ ہے کہ مولانا احمد رضا خان رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ اے رضا خود صاحبِ قرآن ہے مدہ ہے حضور، تجھ سے کب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ. پورا قرآن کریم پورا قرآن جو ہے وہ حضور علیہ السلام کی شان کو بیان فرماتا ہے. قرآن کریم کو جہاں سے کھولو گے قرآن کی تلاوت کرو گے تمہیں حضور علیہ السلام کی شان اور مقام کے پہلو نظر آئیں گے، حضور علیہ السلام کی شان نظر آئے گی. میں نے تھوڑی دیر آپ سے کلام کرنا ہے، جس عنوان سے میں نے آغاز کرنا ہے، میں نے مقام رسالت بیان کرنے کے خاطر آیت توحید کا انتخاب کیا ہے، آیت توحید کا انتخاب کیا. میں نے خطبہ میں آیت توحید کے پہلے تلاوت پہلا حصہ تلاوت کیا. اللہ کریم ارشاد فرماتا ہے قل ہو اللہ احد. اب یاد رکھیے گا آیت توحید کا میں نے بیان تلاوت کی ہے، آیت توحید کا انتخاب کیا ہے مقام رسالت بیان کرنے کی خاطر. اللہ کریم نے آیت توحید کا آغاز فرمایا اور فرمایا قل ہو اللہ احد. اب یاد رکھیے گا یہاں جو اللہ کریم نے قل ارشاد فرمایا نا، اس کا مخاطب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس ہے. اگر اس کا پہلا استہام تو شروع کیا جائے، اللہ کریم نے فرمایا قل ہو اللہ احد، اے میرے حبیب علیہ السلام آپ فرما دیجئے کہ وہ اللہ ایک ہے. جب ہم یوں آیت کا آغاز تلاوت کرتے ہیں تو ذہن میں سوال تو آتا ہے نا کہ یا اللہ واحد تو یکتا تو ہے، ہم بندے تیرے ہیں، تو اپنی وحدانیت کا بیان فرما رہا ہے، ہم تک تو نے اپنی وحدانیت کا پیغام پہنچانا ہے، پیغام پہنچانا ہے، عقیدہ پہنچانا ہے کہ تو واحد و یکتا ہے، تو یا اللہ ہمارا خالق تو ہے، ہم بندے تیرے ہیں، واحد و یکتا تو ہے،
तूने अपनी वहदानियत का बयान फरमाना है तो तू हमें बराए रास्त मुखातब फरमा, फरमा अल्लाहु अहद। अल्लाहु अहद कह के भी बयान आयत का आगाज हो सकता था। अल्लाह करीम हम सबको बराए रास्त मुखातब फरमाता और फरमाता कि सुनो मैं अल्लाह एक हूँ, अल्लाहु अहद, यहाँ से भी आयत का आगाज हो सकता था, लेकिन अल्लाह करीम ने फरमाया नहीं, कुल हुवा अल्लाहु अहद। ऐ मेरे हबीब अलैहि सलातो सलाम आप फरमा दीजिए कि वो अल्लाह एक है, हालांकि वह है तो यकता वो है, हालांकि वो हमारा रब है, हम उसके बंदे हैं। अगर जहन में यह सवाल आए ना कि या अल्लाह तू बराए रास्त कलाम क्यों नहीं फरमाता, इसका जवाब भी अल्लाह ने कुरान में इरशाद फरमाया। अल्लाह करीम फरमाता है किसी बंदे की यह मजाल नहीं कि अल्लाह उससे कलाम करे, उसके कलाम की शान देखे। उसने ये नहीं फरमाया कि अल्लाह की मजाल नहीं कि किसी बंदे से कलाम करे, फरमाया किसी बंदे की ये मजाल नहीं है कि अल्लाह उससे कलाम करे। कहा या अल्लाह अगर तू कलाम कर ले तो कहा हमारी शान ये है, हम जिससे कलाम करें वो नबी बन जाता है, हम जिससे बात करें वो नबी बन जाता है, और फिर नबी के जरिए से हम मखलूक से कलाम किया करते हैं, हम नबी से कलाम करते हैं और नबी के जरिए से फिर अपना कलाम मखलूक तक पहुंचाते हैं। और हकीकत नबूवत भी ये है, अल्लाह जिससे कलाम करे उसको नबी कहते हैं। अब चाहे वो बराए रास्त फरमाए, चाहे वो आवाज के जरिए फरमाए, चाहे वो फरिश्ते के जरिए फरमाए, चाहे वो आवाज से पर्दे में रह के कलाम करे, अल्लाह जिससे बराए रास्त कलाम फरमा ले उसको नबी कहते हैं, उसको नबी कहते हैं। हकीकत नबूवत भी यह है, अल्लाह जिससे कलाम करे। कहा या अल्लाह अगर तू किसी से कलाम कर ले, फिर कहा हमारी शान ये है, हम जिससे कलाम करें वो नबी बन जाता है। मेरे से किसी ने कहा कि हमें नबी का वसीले की जरूरत नहीं है, हम नबी का वसीला नहीं मांगेंगे, हम डायरेक्ट अल्लाह से बातें करेंगे। मैंने कहा जरूर करो अगर कोई चैनल है तो, लेकिन याद रखना जब वो अल्लाह होके नबी के जरिए के बगैर तुमसे कलाम नहीं कर रहा तो तुम बंदे होके नबी के वसीले के बगैर उसका कैसे पहुंच सकते हो। के वसीले के बगैर तुमसे कलाम नहीं करता तो तुम बंदे हो के नबी के वसीले के बगैर उस तक पहुंचने का सोच भी नहीं सकते। लोग कहते हैं हमको खुदा चाहिए, हम भी कहते हैं हाँ बाखुदा चाहिए, पर खुदा तक पहुंचने का जीना तो हो हाथ में दामने मुस्तफा चाहिए। पहुंचना हुजूर के वसीले के बगैर मुमकिन नहीं है। कहा कुल हुवल्लाहु अहद। ऐ मेरे हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम आप फरमा दीजिए कि वो अल्लाह एक है, आप फरमा दीजिए कि वो अल्लाह एक है। अल्लाहु अकबर। अब याद रखिएगा ये कुल जो है ना ये उनवान है रिसालत है। रिसालत एक प्रोसेस का नाम है, एक प्रोसेस जिसको रिसालत कहते हैं। वो क्या है कि अल्लाह रसूल से कलाम करता है और रसूल उस कलाम को लोगों तक पहुंचाता है, इस प्रोसेस को रिसालत कहा जाता है। तो ये कुल अल्लाह का रसूल से कलाम है, अल्लाह रसूल से उसको खातम करवा रहा है और मकसद यह है कि वो पैगाम हम तक पहुंचाया जाए। तो ये कुल अल्लाह रसूलुल्लाह को खातम करवा रहा है और पैगाम हम तक पहुंचाना मकसूद है। तो पता चला ये कुल उनवाने रिसालत है, कुल उनवाने रिसालत है। आयत तौहीद में अल्लाह ने आयत तौहीद के आगाज में उनवाने तौहीद से पहले उनवाने रिसालत जिक्र किया है। अल्लाह ने आयत तौहीद के आगाज में ही उनवाने तौहीद से पहले उनवाने रिसालत बयान करवा के अब वाज़े कह दिया कि कयामत तक जो अल्लाह को मानना चाहेगा वो ये जान ले कि वो अकीदा है तौहीद उसके मुंह पे मारा जाएगा जो रिसालत को छोड़ के होगा, जिसकी बुनियाद रिसालत नहीं होगी। अल्लाह करीम ने फरमाया कि आप अकीदा है तौहीद उसी का कबूल करेगा जो दिल मदीना मुनव्वरा वाले के हवाले करेगा, जो दिल में रसूलुल्लाह को बसा के आएगा, जो दिल हुजूर के हवाले कर देगा। कहा हमें अकीदा है तौहीद उसी का कबूल होगा जिसकी बुनियाद अकीदा है रिसालत। रसूलुल्लाह को छोड़ के अल्लाह तुम्हारा कुछ कबूल नहीं करेगा, अल्लाह ने वाज़े फरमा दिया। अच्छा अगर किसी चीज की भी आपके सामने जिक्र किया जाए, किसी बात का भी आपके सामने जिक्र किया जाए, किसी चीज का भी आपके सामने जिक्र हो तो आपका जहन हवास खमसा से पूछता है। अगर हवास खमसा उस बात को समझ पाए, अगर हवास खमसा में वो बात आ पाए तो इंसान के जहन में आ सकती है, इंसान का जहन उसको समझ सकता है, इंसान उसको समझ पाता है। और अगर किसी बात को हवास खमसा ही ना समझ पाए, हवास खमसा में से एक भी इसको ना समझ पाए, हवास खमसा ही उस पर जवाब दे दे,
तो इंसान उस बात को समझ नहीं सकता, वो इंसानी सोच से ऊपर की बात है, वो बात इंसान के जहन में आ ही नहीं सकती। मिसाल के तौर पे इंसान के सामने अगर कोई बात की जाए, इंसान का जहन सबसे पहले आंख से पूछता है कभी देखा, आंख बताती है कि देखा या नहीं देखा। फिर इंसान का जहन जुबान से पूछता है कभी चखा, जुबान बताती है कभी चखा या नहीं चखा। कानों से पूछता है कभी सुना, कान बताते हैं कभी सुना या नहीं सुना। हाथों से पूछता है कि कभी छुआ, हाथ बताते हैं कभी छुआ या नहीं छुआ, सूंघा या नहीं सूंघा। अगर हवा से खमसा किसी चीज पर को समझ पाए तो बात इंसान की फिक्र सोच में आ सकती है, लेकिन अगर हवा से खमसा ही किसी बात पर ना समझ पाए तो वो बात इंसान समझ नहीं पाता, वो बात इंसान की फिक्र से ऊंची होती है। अल्लाह करीम ने सुनो अनवार आयत तौहीद में उन्होंने तौहीद से पहले उन्होंने रिसालत का जिक्र क्यों किया। जब अल्लाह का नाम लिया जाए ना इंसान के आगे तो हवा से खमसा जवाब दे जाते हैं, आंख कहती है कभी उसे देखा नहीं है, कान कहते हैं कभी उसे बराह रास्त सुना नहीं है, जुबान कहती है कभी चखा नहीं है, हाथ कहते हैं कभी छुआ नहीं है। बंदा कहे या अल्लाह तुझ पर ईमान तो लाना है, लेकिन हवा से खमसा तो जवाब दे गए हैं, हवा से खमसा तो समझने से कासिर है, बता तुझ पर ईमान लाए तो कैसे लाए। कहा अगर हमें नहीं देख सकते तो आयत तौहीद पढ़ो, हमने उनवाने तौहीद से पहले उनवाने रिसालत जिक्र किया है। मेरे रसूल को देख लो, देखो जिसका भेजा ऐसा है तो भेजने वाले का क्या है। गुलामी का रिश्ता कायम किए बगैर इंसान अल्लाह तक पहुंच ही नहीं सकता, इंसान शायद ईमान हो ही नहीं सकता। अल्लाह ने वादा फरमा दिया वला व रब्बिका ला युमिनूना हत्ता युहक्किमूका फीमा शजरा बैनहुम, जब तक कोई ईमान वाला हो ही नहीं सकता जब तक हुजूर को हर मामले में अपना हाकिम तस्लीम नहीं कर लिया। अल्लाह तक पहुंचना और अल्लाह से रिश्ता कायम करना मुमकिन ही नहीं है दामे मुस्तफा थामे बगैर। अब रसूलुल्लाह पर ईमान रखना जरूरी है, रसूलुल्लाह पर ईमान रखे बगैर इंसान साहिब ईमान हो ही नहीं सकता। और यह भी याद रखना सिर्फ हुजूर को जानने से बात नहीं बनेगी, हुजूर अलैहिस्सलाम को मानना जरूरी होगी। अगर सिर्फ जानने से बात बन जाती, सिर्फ जानने से बात बन जाती तो यह तो मुस्तनद कुतुब में अबू जहल का भी कौल मौजूद है कि वो कहता था मैं जानता हूँ ये अल्लाह के नबी है, क्योंकि तौहीद में सिफात है वो गैर नबी में होना नामुमकिन है, मैं जानता हूँ कि ये अल्लाह के नबी है लेकिन मानूंगा नहीं। अगर सिर्फ जानने से बात बन जाती तो फिर तो अबू जहल की भी बन जानी चाहिए थी। सिर्फ जानना जरूर नहीं होगा, हुजूर को मानने से इंसान साहिब ईमान होगा, हुजूर अलैहिस्सलाम को मानना जरूरी होगा, हुजूर को माने बगैर काम नहीं बनेगा। लेकिन अब मानना कैसे है, अल्लाह ने यह फैसला इंसान पे नहीं छोड़ा कि जिसको जितनी समझ आए उतना मान ले, जिसको जितना दिल करे उसका उतना मान ले, जिसको जितने समझ में आ रही हो उतना मान ले, कोई चाहे तो सिर्फ कासिद तक मान ले, सिर्फ ऊपर तक मान ले या अपने जैसा इंसान मान ले। अल्लाह ने यह फैसला इंसान पे नहीं छोड़ा, अल्लाह ने फरमाया हबीब मेरा है तो यह भी मैं बताऊंगा कि मेरे हबीब को मानना है तो इंसान के साथ हबीब को मानना है तो कैसे मानना है। अल्लाह करीम ने कुरान करीम में सूरह बकरा की आयत नंबर 137 में इरशाद फरमाया, अल्लाह करीम कुरान में मयार बयान फरमा रहा है कि अब मेरे रसूल को मानना है तो कैसे मानना है। अल्लाह करीम ने फरमाया ऐ मेरे हबीब अलैहि सलाम के सहाबा अगर वो ईमान लाए मेरे रसूल पे इस तरह जिस तरह सहाबा तुम ईमान लाए तब उनका शुमार हिदायत याफ्ता लोगों में होगा। अल्लाह ने वादे फरमा दिया तब तक कोई ईमान वाला हो नहीं सकता जब तक रसूलुल्लाह को वैसे न माने जैसे सहाबा ने माना है। रसूलुल्लाह पे ईमान रखना होगा तो ऐसा रखना होगा जैसे सहाबा ने रखा था। अगर इस मयार पे कायम रहे तो ईमान वाले रहोगे, और अगर इस मयार से गिर गए तो जब कदम दायर आए इश्के नबी से निकला बात ईमान की इतनी है कि ईमान गया। ईमान वाले रहना चाहते हो तो उस ईमान के मयार में कायम रहना होगा जो सहाबा का रसूलुल्लाह की जात पर ईमान था। अब सहाबा का रसूलुल्लाह पे कैसा ईमान था ये तो वादा हो गया ना कुरान से, अल्लाह ने बता दिया कि अगर रसूल
अगर ईमान वाले होना चाहते हो तो रसूलुल्लाह पे ऐसा ईमान रखो जैसा सहाबा ने रखा। और अल्लाह ने यह भी फरमाया कि लोगों में से बाज़ लोग ऐसे हैं जब उन्हें कहा जाए ना, ये भी सूरह बकरा में अल्लाह फरमा रहा है कि जब उन्हें कहा जाए ना रसूल पे ऐसा ईमान लाओ जैसे सहाबा ईमान लाए हैं, वो कहते हैं क्या हम इन सुबहा की तरह, क्या हम इन पागलों की तरह ईमान ले आए। गोया के रसूलुल्लाह दिन को रात कहें तो ये रात कहते हैं, रसूलुल्लाह रात को दिल कहें तो ये दिल कहते हैं। बुखारी के मुताबिक चोरवा में मसूद ने बयान किया, रसूल थूक फेंके तो ये लेके चाट लिया करते हैं, रसूल वजू करें तो ये पानी पी लिया करते हैं, रसूल बाल कटाए तो ये उतार के दस्तारों में सी लिया करते हैं, रसूल जहां कदम रखेंगे उसी आग को आंखों का सुरमा बनाते हैं। क्या हमें पागलों की तरह ईमान लिया है? अल्लाह अकबर। अब सुनो, रसूल पे ईमान रखता है उसका मैार क्या होता है? तोहमत तो हजरत मरियम पे भी लगी थी सलाम अलैहा पे, लेकिन जवाब हजरत ईसा ने दिया। तोहमत तो हजरत यूसुफ पे भी लगी थी, लेकिन जवाब एक शाहिद ने दिया। तोहमत पहले अंबिया पर भी लगती रही और बकवास से लोग पहले अंबिया पर भी करते रहे, लेकिन अल्लाह ने किसी का जवाब ना दिया, या नबी ने खुद जवाब दिया, या किसी उम्मती ने दिया, या किसी शाहिद ने दिया, या बेजान पत्थर ने जवाब दे दिया। लेकिन जब मेरे नबी के सहाबा को पागल कहा गया ना, अल्लाह की गैरत को गवारा ना हुआ, अल्लाह ने फरमाया मेरे हबीब तुम इनका जवाब मत देना, सहाबा तुम इनका जवाब मत देना, तुम कोई आम लोग नहीं हो, तुम मेरे रसूल का सहाबी हो। अब बात किसी और पे नहीं हुई, मेरे रसूल के नौकरों पे बात हुई है, इसका जवाब अल्लाह खुद दूंगा। अल्लाह कुरान में फरमाता है, ओए सुन लो, पागल वो नहीं है जो मेरे रसूल से प्यार करता है, पागल वो है जो मेरे रसूल के सहाबा को पागल कहता है, वो है जो मेरे रसूल के सहाबा को पागल कहता है। अल्लाह अकबर। हुजूर ने भी फरमाया, तिर्मिज़ी में मौजूद है, हुजूर ने फरमाया बनी इसराइल में 72 फिरके हुए, मेरी उम्मत में 73 हो गए, लेकिन हुजूर फरमाते हैं मिल्लत वाहिद, एक मिल्लत होगी, एक जमात होगी जो जन्नती होगी, बाकी सब जहन्नमी होगी। आज कुर्ब कयामत है, आज हर तरफ फिरके इतने हैं कि गिनने से हम कासिर हैं, बेशुमार फिरके हैं, और हर कोई कह रहा है कि भाई जो असल वो जो जन्नती फिरका है ना वह हम है, बाकी सब जहन्नमी है। हम ये नहीं कहेंगे, हम ये कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, हमें ये यकीन है कि वो असल हम हैं जिनके बारे में हुजूर ने फरमाया, सुभान अल्लाह। लेकिन हम ये करते हैं कि हुजूर की हदीस का अगला पद देखते हैं कि वो कौन सा फिरका होगा। सहाबा ने अर्ज किया, अल्लाह एक जन्नती कौन सी जमात होगी? हुजूर ने फरमाया मेरे सहाबा जो मेरे और मेरे सहाबा के रस्ते पे चलने वाले हैं, जिनका अकीदा मेरे सहाबा के अकीदों के मुताबिक हो। हुजूर ने वादा फरमा दिया, अगर देखना हो वो एक जमात कौन सी है जो हक पे है तो देख लेना, जिनका अकीदा सहाबा के अकीदों के मुताबिक है जान लेना वो हक पे होंगे, और जिनका अकीदा सहाबा के अकीदे के बरक्स है जान लेना कि वो जहन्नमी होंगे। बड़ा आसान हो गया, देख लेते हैं कि हुजूर अलैहिस्सलाम की जात अक्दस के ऊपर सहाबा का क्या अकीदा था, सहाबा हुजूर को कैसे मानते थे, सहाबा हुजूर पर कैसा ईमान रखते थे। ये पहले सबसे पहले ये सुन लो, जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात आए ना तो अगर मगर या ये कैसे या वो कैसे या इतना कैसे या ये इख्तियार कैसे या ये इल्म कैसे या ये इतना कैसे या इतनी हयात है या इतना इख्तियार है या इतनी हदें हैं, ये सहाबा का मिजाज नहीं था। सहाबा का मिजाज था जब रसूलुल्लाह की बात आए तो आंखें बंद के अपने हुजूर के पीछे चले जाएं, हुजूर की बात के आगे अगर मगर करना, ये सहाबा का मिजाज नहीं था। बुखारी में मौजूद है, हुजूर अलैहिस्सलाम मीना में रौनक अफरोज है, मीना में जलवा घर है। अल्लाह अकबर। हुजूर अपने सहाबा से सवाल फरमाते हैं, ऐ मेरे सहाबा आज कौन सा दिन है? सबको पता है कि यौम अरफा है, दूर दूर से जो है वो सबको पता है कि यौम नहर है, दूर दूर से हज के खातिर आए हैं सफर करके, किसी ने नहीं कहा कि या रसूलुल्लाह आज यौम नहर है, सब ने एक जवान होकर कहा सरकार हमें नहीं पता कौन सा दिन है, आप जानते हैं। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया मेरे सहाबा ये कौन सा महीना है? सबको पता है कि हज रमजान में नहीं किया जाता, हज ज़िलहज में किया जाता है, दूर दूर से हज करने आए हैं ज़िलहज के महीने में। हुजूर फरमा रहे हैं ये कौन सा महीना है? कहा सरकार हमें नहीं पता कौन सा महीना है, आप जानते हैं।
हुजूर ने मक्का की तरफ इशारा किया और फरमाया ये कौन सा शहर है, सबको पता था ये शहर मक्का है, सबको पता था कि हज ईरान में नहीं होता मक्का में होता है, दूर दूर से सफर करके मक्का आए हैं हज की खातिर। हुजूर पूछ रहे हैं कि कौन सा शहर है, कहा सरकार हमें नहीं पता ये कौन सा शहर है, आप जानते हैं। बाद में किसी ने सहाबा से पूछा तुम अजीब लोग हो, अब ये जरा आशिक मिजाजों वाली बात है, ये जरा एक इश्क के नेक्स्ट लेवल की बात है, ये वही समझ सकता है जो जरा आशिक मिजाज हो। आशिक का मतलब ये नहीं होता कि मेरा मिजाज क्या है, आशिक कहता है मेरा मिजाज कुछ नहीं, जो मेरे महबूब का मिजाज है वही मेरा मिजाज है, तो उसकी सोच है वही मेरी सोच है, वो दिन को रात कहेगा तो वो रात होगी, वो सूरज चांद को सूरज कहेगा तो वो सूरज होगा। सहाबा से बाद में किसी ने पूछा, ये बुखारी में मौजूद है, कि तुम अजीब लोग हो, तुम्हें नहीं पता था कि कौन सा शहर है, तुम्हें नहीं पता था कि कौन सा शहर है, तुम्हें नहीं पता था कि कौन सा महीना है, तुम्हें नहीं पता था कि कौन सा दिन है, बुखारी में मौजूद है। सहाबा ने कहा अल्लाह की कसम हमें पता था कि कौन सा शहर है, हमें पता था कि कौन सा महीना है, हमें पता था कि कौन सा दिन है। कहा अगर पता था तो बोले क्यों नहीं, कहा ये तो पता था कि शहर मक्का है, ये नहीं पता था मिजाज यार क्या है, हम इसलिए ना बोले, ये ना हो कि हम मक्का बोल दे, हुजूर मदीना सुनना चाहते हो। हमने कहा सरकार अब उससे क्यों पूछते हो, अगर तुम इसको मक्का कहोगे तो मक्का है, अगर तुम मदीना कहोगे तो मदीना है, अगर तुम ताइफ कहोगे तो ताइफ है। सरकार हम तुम्हें किसी की वजह से नहीं मानते, हम जिसको मानते हैं तुम्हारी जरूरत पेश आए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह।
रसूल की एक एक शायद कुरान से साबित करेंगे, लेकिन जरा रसूल को निकाल के कुरान को तो साबित करो ना। हर चीज साबित करने के लिए कुरान चाहिए, और भाई कुरान को कुरान साबित करने के लिए मेरे रसूल की जुबान चाहिए, मेरे रसूल की जुबान चाहिए। सहाबा का यही अकीदा था, सहाबा का यही अकीदा था कि जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे चल रहा है बस रसूलुल्लाह के पीछे चल रहा है। अजीब लोग हैं, हुजूर अलैहिस्सलाम की शान पसंद नहीं आती। एक तरन्नुम में शेर पढ़ लें जरा, याद रखना रसूलुल्लाह को नहीं मानते और कहते हो कि अल्लाह रसूलुल्लाह को छोड़े बगैर तू पहुंच कैसे सकता है, और तुझे अल्लाह का पता बताया भी है ना तो मेरे रसूल ने बताया है। मेरे रसूल ना होते तो तुझे रब के बारे में बताने वाला कोई नहीं था। रब खुद फरमाता है लौला कलामा अज़हर तो रबु बिका, ऐ मेरे हबीब अलैहि सलातो व सलाम अगर मैंने अपने रब होने के बारे में भी लोगों को बताया है ना तो मेरे हबीब अलैहि सलाम आपकी वजह से बताया है। पहले एक शेर सुन लो, सहाबा का क्या मतलब था, सहाबा का क्या मकसद था। सहाबा कहते थे हमारे लिए जो कुछ है हुजूर अलैहिस्सलाम की जात के अंदर से। दोस्ती से हमें, मुझे शेर याद आ रहा था, मैं उस वक्त से कोशिश कर रहा था मेरे ज़हन में आए, क्योंकि ऐन सुलेमान के मुताबिक है सहाबा का यह मिजाज था। दोस्ती से हमें मतलब ना कोई बैर से काम, उनके सदके में पड़ा ना किसी ज़हर से काम, उनके सदके में पड़ा ना किसी ज़हर से काम, मैं उनका शैदा हूँ मुझे क्या हरम तहर से काम, उनका उलझना मुसलमान गया। और जो ये कहते हैं रसूल की जरूरत नहीं, उनसे सवाल है एहतराम नबवी दाखिल आदत ना सही, एहतराम नबवी दाखिल आदत ना सही, शीर मादर में असीरों की नजाबत ना सही, घर में आदाब रिसालत की रिवायत ना सही, और तुम पर मेरे आका की इनायत ना सही, और तुम पर मेरे आका की इनायत ना सही, नजदियो कलमा पढ़ा नबी दाखिल आदत ना सही, गो टू हेल, एहतराम नबी दाखिल आदत ना सही, हमें पता है गड़बड़ है, शीर मादर में असीरों की नजाबत ना सही, घर में आदाब रिसालत की रिवायत ना सही, और तुम पर मेरे आका की इनायत ना सही, मजदियों कलमा पढ़ा ले कभी शेर
शेख के मिजाज के लिए पढ़ रहा हूँ और फिर बयान को जल्दी समेटता हूँ। आपकी चौखट आपकी चाहत का अमल, आपकी चाखत आपकी चाहत का अमल, जिस्त का मंशूर रहा। आपकी चाहत का अमल जिस्त का मंशूर रहा। खुदा की कसम बंदा उम्र गुजार के अगर ये हिस्ट्री बयान करे तो क्या ही बात है। आपकी चाहत का अमल जिस्त का मंशूर रहा, दहलीज का फेरा मेरा दस्तूर रहा। ये अलग बात के तू आंख से मंशूर रहा, पर दिल है वो दिल जा तेरी याद से मौजूद है। उस दिन अकबर ने मुड़ के देखा
اللہ اور دیکھا رسول اللہ آ رہے ہیں اور دوسری جانب حدیث میں موجود ہے کہ حضور سفید چیرتے آ رہے تھے. اب میں پوچھتا ہوں اگر کوئی نماز پڑھاتا اتنا پیچھے دیکھے تو نظر آئے گا نہیں, اگر اتنا دیکھے تو نظر آئے گا نہیں, اتنا دیکھے تو نظر آئے گا نہیں, پورا عمر کا پیچھے دیکھنا ہوگا. رسول اللہ بخاری بتا رہی ہے نماز کی حالت میں ابوبکر صدیق نے منہ کعبے سے پھیر لیا اور رسول اللہ کی طرف کر لیا اور دیکھا رسول اللہ آ رہے ہیں. صدیق اکبر نے رسول اللہ کو دیکھا, نماز نہ توڑی, فحیش سے پیچھے ہٹ کے رخ کعبے سے ہٹا کے رسول اللہ کی طرف کر لیا. رسول اللہ نے فرمایا ابوبکر نماز پڑھتے رہو. صدیق اکبر نے اللہ کا شکر کیا لیکن پیچھے ہو گئے. حضور نے یہ نہیں فرمایا ابوبکر نماز توڑ بھی تم نے اپنے سرے سے نماز پڑھائے گئے. حضور نے پہلے سے نماز شروع کی. میرے سے کسی نے کہا کہ رسول کا خیال آئے نماز ٹوٹ جاتی ہے, میں نے کہا تم کہہ رہے ہو خیال سے نماز ٹوٹتی ہے, ادھر سب کچھ الٹ پلٹ ہوا ہوا ہے, مقتدیوں نے سفید توڑ دی ہے, امام مصلی سے ہٹ گیا ہے, امام کا رخ کعبے سے پھر کے پیچھے رسول اللہ کی طرف ہو چکا ہے, نماز نہیں ٹوٹ رہی. کہا کیوں نہیں ٹوٹی؟ میں نے کہا نماز کیسے ٹوٹتی, جب آگے خدا تھا تو پیچھے مصطفیٰ تھا, آگے کعبہ تھا تو پیچھے کعبے کا کعبہ تھا. میں نے کہا یہ حدیث بتا رہی ہے کہ ابوبکر صدیق کا یہ عقیدہ تھا نماز سے وہ نماز نہیں ہے, نماز میں خیال آنے سے نماز نہیں جاتی, جس نماز سے خیال مصطفیٰ چلا جائے وہ نماز بھی چلی جاتی. نماز کی حالت میں رخ رسول اللہ کی طرف کیا, رسول اللہ نے نماز مکمل کی. اللہ اکبر. بعد میں حضور نے صدیق اکبر سے پوچھا ابوبکر یہ تم نے کیا کیا نماز کی حالت میں, تو کعبے سے پھیر کر پیچھے کر لیا. صدیق اکبر کا جواب سنو. صدیق اکبر نے عرض کی یا رسول اللہ ابو قحافہ کا بچہ اپنی اوقات جانتا ہے, ابو قحافہ کے بیٹے کی یہ جرات نہیں ہے کہ آپ آ جائیں اور وہ امام بنا رہے. یا رسول اللہ مجھے کیا خبر تھی رکوع کی, مجھے ہوش کب تھا سجود کا, آپ کے نقش پا کی تلاش تھی جو جھکا رکھا میں نماز. سبحان اللہ. آخری حدیث جس میں نے بات کو ختم کرنا, حضور علیہ الصلوۃ والسلام جلوہ کر رہے ہیں, ایک شخص اپنا گھوڑا لے کے سامنے سے گزرتا ہے. حضور علیہ السلام نے پوچھا کہ اس کی کیا قیمت تھی؟ عرض کی 400 درہم. حضور نے فرمایا ٹھہرو. حضور محل مبارک میں تشریف لے کے گئے, واپس تشریف لائے, اس کو 400 درہم ڈاکٹر اس نے کہا کیا بات ہے, دربار ہے, کوئی بارگیننگ نہیں, جو مانگا منہ مانگا مل گیا. اس کی نیت خراب, وہ حضور کے دربار سے منہ مانگا ہی ملتا ہے. اللہ حضرت نے کہا ہے نا مانگیں گے مانگ جائے. مانگے جائیں گے مانگی پائیں گے, مانگے کے مانگ جائیں گے مانگی پائیں گے, مانگیں گے مانگے جائیں گے مانگی پائیں گے. سرکار میں لالا ہے نا حاجت اگر کی ہے, سرکار میں لالا ہے نا لب والے آنکھ بند ہے اور پھیلی چھوڑ دینا. حضور علیہ السلام نے اس کو 400 درہم پکڑا ہے. اس نے کہا کہ کیا دربار ہے بھائی, جو مانگو کوئی بارگیننگ نہیں, اسی وقت مل جاتا ہے.
उसकी नीयत खराब हो। उसने कहा मैंने 800 दिरहम कहा था, हुजूर ने फरमाया नहीं तूने 400 कहा था। नहीं मैंने 800 मांगे, हुजूर ने फरमाया तूने 400 दिरहम का सवाल किया था, बाजी दो गई, मैंने तो 800 कहा था। अच्छा उसने कहा कि हुजूर फरमा रहे हैं कि तुमने 400 कहा था। उसने कहा आपकी ही शरीयत कहती है ना कोई गवाह हो, आपके पास कोई गवाह है कि मैंने 400 दिरहम कहा था? आप सुनो सहाबा रसूल को कैसे मानते थे, तो रसूल को मशरूत मानते हो, शर्म नहीं आती? सुनो सहाबा रसूल को कैसे मानते थे। हुजूर अलैहिस्सलाम से उसने सवाल किया कि आपके पास कोई गवाह है कि मैंने 400 कहा था? पास से हजरत खुजैमा गुजर रहे हैं, उनके कानों में और कुछ ना पहुंचा पहुंचा सवाल इसके, तो वो कह रहा है कि आपके पास कोई गवाह है कि मैंने 400 कहा था? हजरत खुजैमा फौरन आगे बढ़े, कहा मैं गवाही देता हूं तूने 400 कहा था। उसने 400 लिए और आगे चल दिया। हुजूर ने हजरत खुजैमा से पूछा, खुजैमा ये तूने क्या किया, तू तो यहां था ही नहीं, तूने कैसे गवाही दे दी कि मैंने 400 कहा था? तू तो यहाँ था ही नहीं, तूने तो बात सुनी ही नहीं, तू तो मौके पे मौजूद ही नहीं था, तूने कैसे गवाही दे दी कि उसने 400 कहा था? कहा या रसूल अल्लाह ये 400 की गवाही भी कोई गवाही है? ये 400 तो हम चेक कर लेकर फिरते हैं, रोज देखते हैं, या रसूल अल्लाह आपके कहने पे तो हमने उसकी गवाही दे दी है जिसको देखा भी नहीं, आपके कहने पे हमने उसकी गवाही दे दी जिसको देखा भी नहीं है। यहाँ सहाबा का अकीदा वाज हुआ, सहाबा किसी दलील की वजह से रसूल को नहीं मानते थे, सहाबा जिसको मानते थे रसूल की वजह से मानते थे। कहा या रसूल अल्लाह फकत आपकी वजह से तो हमने उसकी गवाही दे दी जिसको देखा भी नहीं है। हुजूर का नाम क्या दिया? हुजूर ने फरमाया वैसे कुरान और ये हुजूर का इख्तियार है, तो तुम कहते हो ना हुजूर के पास हलाल हराम करने का इख्तियार नहीं है। कुरान कहता है कि किसी भी चीज पर दो की गवाही, दो लोगों की गवाही लो, दो गवाहों की गवाही काबिल कबूल होगी, ये हुजूर का इख्तियार है। हालांकि कुरान कह रहा है गवाही के लिए दो का होना जरूरी है, हुजूर फरमा रहे हैं जहां खुजैमा अकेला गवाही दे देगा इसकी गवाही दो के बराबर होगी। ये मेरे मुस्तफा का इख्तियार है, ये मेरे मुस्तफा का इख्तियार है, और ये इख्तियार उम्मत के काम भी आ रहा है। जब कुरान इकट्ठा किया जा रहा था ये मुकम्मल हजरत सैयदना उस्मान गनी के दौर में हुआ है, वरना ये कमेटी हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर हजरत और ये कमेटी पहले से बन चुकी थी। जब ये कुरान की आयत जमा की जा रही थी तो जब ये हजरत उमर फारूक ने फरमाया कि हर आयत के लिए दो गवाह चाहिए होंगे, कि जो कातिल वही आयत लेके आएगा वो दो गवाह साथ लेके आएगा, कि दो गवाह ऐसे हों जिन्होंने हुजूर से आयत सुन रखी हो तब उसको शामिल किया जाएगा। ये आयत हजरत खुजैमा लेके आए, तुम्हारे पास कोई गवाह है? नहीं हमारे पास कोई गवाह नहीं है। हजरत खुजैमा ने कहा इस वक्त मेरे पास कोई ऐसा सहाबी गवाह के तौर में मौजूद नहीं है जिसने और ने भी हुजूर से आयत सुन रखी हो। हजरत उमर फारूक वही उठे, कहा या रसूल अल्लाह आपके कुर्बान जाए, हम कहां कहां आपको याद करेंगे? अगर आप उस दिन खुजैमा के लिए कानून ना बनाते कि इसकी एक गवाही दो के बराबर होगी तो उम्मत इस आयत से महरूम रह जाती। आपने अपने इख्तियार से ये कानून बनाया तो आज उम्मत को ये आयत मिल रही है। अल्लाह ताला हम सबको हुजूर का वफादार रखे, हुजूर का नमक हलाल रखे। 2 जनवरी को इंशाअल्लाह ईदगाह शरीफ में अल्लाह ताला ने चाहा तो हजरत ख्वाजा खाजगां हजरत ख्वाजा अब्दुर्रहमान रहमतुल्लाह अलैह उसकी तकरीब होगी, अहबाब जरूर तशरीफ लाएं। अल्लाह ताला हम सबको हुजूर के नमक कलाल और वफादार रखे। आमीन। नमाज़ पहले